ये आज एक जो है न्यू जियो का मोबाइल है जो कि रिफ्रेश है, और ये जो है तो चार्जिंग की प्रॉब्लम है। देख ले रहे हैं बाकी चेक करके क्या इशू आ रही है। कस्टमर ने बताया कि चार्जिंग नहीं हो रही। मीटर फैन चेक कर ले रहे हैं क्या इशू क्या है। शॉर्टिंग नहीं शो कर रहा है, और कस्टमर बोल रहा है कि चार्जिंग जो है शो कर रहा है पर होता नहीं है। तो पिन देख ले रहे हैं। अरे पिन में कचरा है, तो पहले पिन को साफ करके चेक कर ले रहे हैं। चेक कर लेते हैं। चार्जिंग में दिक्कत जा रही है। एम्पियर ले रहा है कि नहीं? एम्पियर तो ले रहा है, इसमें सप्लाई जा रही है। इसका मतलब ये अपना जो है तो अपन बैटरी चेक कर ले रहे हैं सप्लाई कितनी आ रही है बैटरी कनेक्टर पे। वोल्टेज पूरा आ रहा है 4.19 4 वोल्ट का आ रहा है। ये तो सही बता रहा है। बैटरी दूसरी लगा के देख ले रहे हैं। बैटरी लगा के देख ले रहे हैं दूसरी बैटरी एक बार चेक कर ले कितना चार्ज है। हाँ 3 वोल्ट 84 पॉइंट चार्ज है। और लगा के देख रहे हैं। इसमें भी बताने लगा डीसी में भी अपने लेने लगा है। 1 एम्पियर जो है तो ले रहा है। और इधर भी लेने लगा है। एक बार ऑन करके चेक कर ले रहे हैं कितने प्रेशर शो कर रहा है। हो सकता है कस्टमर के डाटा केबल में प्रॉब्लम रही हो। चार्जर पे अभी तक तो मोबाइल ओपन नहीं हुआ है, स्टिकर लगा हुआ है। और ये अपना एम्पियर भी ले रहा है, 1 एम्पियर ले रहा है। ऑन हो रहा है। ऑन होने के बाद देख लेते हैं कितना वोल्टेज शो कर रहा है, कितना समय कितना वोल्ट रहा। जियो मोबाइल में थोड़ा समय लगता है ऑन होने में। ये ऑन हो गया हमारा मोबाइल। प्लस चेक कर ले रहे हैं। सेटिंग में जाके बैटरी बैटरी प्रेशर 64 है। 64 है। ये 64 से 65 हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये चेक कर ले रहे हैं। अगर 65 हो रहा है तो मान लीजिए उनका मोबाइल सही है कस्टमर का। इस पर डाटा केबल जो है तो चेंज करना पड़ेगा उनको या चार्जर लेना पड़ेगा। ये तो सेम है। अरे हाँ कुछ बढ़ तो रहा है। 66 हो गया। इसका मतलब इनका जो है चार्जिंग का प्रतिशत बढ़ रहा बराबर है।
के इसके अंदर मोबाइल पे फॉल्ट, उस पर चार्जर पे फॉल्ट था कस्टमर के, इसलिए वो परेशान हो गए हैं। ठीक है, धन्यवाद। क्या बात है, फिर 64 हो गया, डाउन फिर हो गया, बैटरी भी न्यू लगी हुई है। एम्पियर तो बराबर ले रहा, पर ये चार्ज हो नहीं रहा है। दोबारा से मैंने चेक कर रहा हूँ, चार्जिंग नहीं हो रहा है। फिर 65 हुआ, उस बार 66 था, उसके बाद डाउन हो गया था। 65 है। एम्पियर भी बराबर ले रहा है, बोर्ड में जो शो कर रहा है 1 एम्पियर ले रहा है। हाँ, ये फिर अप डाउन हो रहा है, चार्जिंग बढ़ नहीं रही है। इसका सबसे पहले जो है हम चार्जिंग जैक चेंज करेंगे। फिर उसके बाद तो मोबाइल को हम खोल लेते हैं। ये मोबाइल को ओपन कर रहे हैं। या वीडियो बनाते नहीं बन रहा है, हाथ से मोबाइल रख के ओपन भी करते नहीं बन रहा है। ये जो है ना वाटर डैमेज ही है, देख सकते हैं आप। ये देख रहे हैं, पानी जो तो गया हुआ है, इस कारण से चार्जिंग में प्रॉब्लम आ रही है। इसको हम वॉश कर देते हैं और पिन को एक बार क्लीन कर देते हैं। इनकी क्या है, पिन भी चेंज करने लायक है। इसका जैक जो है चेंज कर देंगे, चार्जिंग जैक। ये अपन चार्जिंग पिन निकाल, चार्जिंग जैक निकाल रहे हैं। फिर 150 रुपये पोर्ट करवा लगी, पैसा कहाँ बाहु खर्च हो जाए यार, बड़े दिन हो जाए ना करवाए, रिचार्ज करवा लेंगे, पैसा अभी नहीं कर यार, 300 करा ही बढ़िया। एक दिन के पहले से हम चाहिए ना वाला। हाँ यार, हम बताओ बैंक सारे नो कोई पे करना चार्जर में करवा लेंगे, चार्जर ये जब बैलेंस बढ़ाने वाला रहे ना तो कल पूरा बताए। हाँ, एक दिन के पहले से वो करवा अच्छा भाई को आप पैसा क्या करवा मुझे बताओ, अरे एक से आया सबकी हैंड साइकिल अलग अलग होती है। एक पॉइंट जो है डिस्टर्ब हो चुका था, देखिए जो तो डिस्टर्ब ही है। प्रिंट पहले से ही खराब था। नंबर पे सही बता नहीं लगता, रिचार्ज कर दिया हो तो सब 18 दिन का है। ये अपन नंबर बता पॉइंट में पेस्ट लगा लेंगे। पेस्ट लगाने के बाद थोड़ा सा यहाँ भी, क्योंकि जो है तो आसानी से लग सकें और अच्छे से पकड़ बनाए।
यहाँ पास कार्बन है, थोड़ा यहाँ पे क्लीन कर लेते हैं। वहाँ पे थोड़ा पेस्ट भी लगा देंगे, पकड़ बनी है, पेस्ट भी लगा दिए। ध्यान से देखिएगा, मैं बहुत स्लो बना रहा हूँ कि आप लोग को कोई प्रॉब्लम ना जाए बनाने में। और इसको जो है राउंडिंग कराने नीचे से अपना हेडफोन को देखते जाइएगा, जिसमें राउंड मार रहा हूँ। देखते जाइएगा। देखते जाइए, इस पॉइंट को जो है सेट कर देंगे। ये लगा दिए हम, लगाने के बाद देखो सोल्ड कर देंगे एक बार। ये हमारा जो है सीसी चार्जिंग लग चुका है। एक ट्रैक जो है ख़राब हो चुका था, पहले से ही ख़राब था। चेक करते हैं हम टाटा केबल लगा के। अपना पिन सही से लगा या नहीं लगा। बराबर वोल्टेज बना रहा है, आप देख सकते हैं। 4 वोल्ट 15 पॉइंट, 4 वोल्ट 15, 17, 18, 4 वोल्ट 18 पॉइंट बना रहा है। इसमें अपना चार्जिंग ये कंप्लीट हो चुका है। बैटरी लगाकर चेक कर लेते हैं। यहाँ पे शो कर रहा है, ऑन करके चेक कर लेते हैं। कितना समय कितना प्रतिशत बढ़ रहा है, प्रतिशत आगे जा रहा है कि डाउन हो रहा है कि अप हो रहा है। जियो के मोबाइल में थोड़ा सा समय लगता है ऑन होने में। पैक कर लेते हैं, इसको आगे इसको चेक करते हैं, ठीक है। चार्जिंग का सिंबल शो करने लगा, पैक करने के बाद ही चेक करते हैं। इसको पूरी मोबाइल को पैक कर ले रहे हैं, उसके बाद जो है तो इसका चार्जिंग टेस्ट करेंगे। चार्जिंग का जो है तो इसको अपन कस लिए। अब बैटरी लगा के चेक करेंगे कितने प्रतिशत बढ़ रहा है। ऑन होने पर ऑन हो रही है हमारी मोबाइल।
जियो का मोबाइल कुछ समय लगता है ऑन होने में, समथिंग 1 मिनट या 30 सेकंड से लेकर 1 मिनट तक टाइम भी लेता है चालू होने में। आपको तो है ही जानकारी, ये ऑन हो गया मोबाइल हमारा। और चार्जिंग लगा चेक करते हैं। ये चार्जिंग लगा दी, सिंबल शो करने लगा चार्जिंग का। ये शो करने लगा और चेक कर लेते हैं कितने प्रतिशत कितने समय में जाता है, चार्ज हो रहा है। एम्पियर तो 1 ही ले रहा है ये अपना डीसी पावर। 1 एम्पियर ले रहा है। वीडियो कॉलिंग करके वीडियो कॉलिंग व्यवस्था है 55 शो कर रहा है। चार्जर भी मिला था कि कौन सी बहुत अच्छा। देख लेते हैं कितना समय लग रहा है, ज़्यादा हो रहा है कि नहीं हो रहा, वोल्टेज बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है, चेक करते हैं। चार्जिंग अब बढ़ने लगा है, 55 था 57 हो गया है। अब ये अपना वर्क करेगा। हमारा मोबाइल क्लियर हो चुका है। जैक की प्रॉब्लम थी प्लस वाटर डैमेज जो था, इसलिए प्रॉब्लम कर रही थी मोबाइल। तो अपने चार्जिंग भी होने लगा है और प्रेशर भी बढ़ने लगा, प्लस एम्पियर भी बराबर ले रहा है और 1 एम्पियर लेने लगा है। एम्पियर भी लेने लगा है। ठीक है, ये हमारा मोबाइल कंप्लीट हो जाएगा। धन्यवाद। मेरे मोबाइल गुरु ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब करें।